नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट के बहुत ही स्पेशल वीडियो में। साथियों स्पेशल उनके लिए है जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई किए हैं दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में। साथियों क्योंकि आप लोग आज तक यह नहीं जानते होंगे कि आपको टाइपिंग में किस प्रकार मार्क्स मिलेगा। साथियों जैसा कि आप लोग जानते हैं आपका रिटन एग्जाम की मार्क्स तथा टाइपिंग टेस्ट की मार्क्स दोनों मार्क्स को जोड़कर ही जो कि फाइनल मेरिट निकलेगा और आपको उसी पर सिलेक्शन मिलेगा। तो साथियों आज के इस वीडियो में बिल्कुल ऑफिशियली जो नोटिस प्राप्त हुआ है हमें ईमेल के जरिए वही नोटिस दिखाएंगे कि इसमें किस प्रकार आपको टाइपिंग स्पीड पर कितना अंक मिलेगा। आप लोग किस प्रकार टाइपिंग करेंगे तो आपको कितना अंक मिलेगा। तो बिल्कुल लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज तक आप लोगों को कोई नहीं बताया होगा कि आपको कितना अंक किस प्रकार मिलेगा। जब साथियों आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देखेंगे तो इसमें या तो कहीं मेंशन नहीं किया गया है कि आपको कितना अंक किस प्रकार मिलेगा तो साथियों टाइपिंग में, लेकिन यह मेंशन जरूर किया गया है कि टाइपिंग तथा रिटन एग्जाम को दोनों को ही जोड़कर उसका फाइनल मेरिट टेस्ट लगेगी। तो लेकिन इसमें कहीं मेंशन नहीं किया गया है कि कितने स्पीड पर आपको कितना अंक दिया जाएगा टाइपिंग पर। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशंस में आपका 100 मार्क्स का पूछा जाएगा और टाइपिंग टेस्ट में आपकी 25 मार्क्स की पूछी जाएगी और दोनों को ही मिलाकर आपका जो कि फाइनल रिजल्ट निकलेगा। लेकिन साथियों इसमें कहीं यह नहीं मेंशन किया गया है कि आपका जो कि कितने स्पीड पर कितना जो कि मार्क्स मिलेगा। तो आज आप लोग यह जान पाएंगे। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल है, तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करिएगा और दोस्तों को भी शेयर करके बता दीजिएगा कि इस प्रकार टाइपिंग टेस्ट में मार्क्स मिलेगा। तो साथियों चलिए आप लोग देख लीजिए। तो साथियों आप लोग देख सकते हैं यह ईमेल के जरिए हमने आज ही प्राप्त किया है ऑफिशियल दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर से। साथियों यह आप लोग तब देख पाते जब टाइपिंग टेस्ट पर जाते, तब यह रूल रेगुलेशंस को आप जान पाते। लेकिन आज हमने वहां से पूछताछ करके आप लोगों को दिखा दिया है कि कुछ इस प्रकार जो कि प्रीवियस ईयर्स में भी लिया गया था आज भी लिया जाएगा इस बार भी। तो साथियों आप यदि इंग्लिश में देंगे तो कुछ यह रूल रेगुलेशन रहेगा और हिंदी टाइपिंग में देंगे तो कुछ यह रहेगा। तो साथियों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यदि 30 WPM बिलो मतलब 30 से नीचे कर देंगे तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। यदि 30 WPM में रहेगा मतलब वर्ड पर मिनट रहेगा तो 10 मार्क्स आपको दिया जाएगा। 31 to 35 यानी 31 से 35 WPM में 12 मार्क्स मिलेगा। 36 से 40 WPM में 15 मार्क्स मिलेगा। 41 से 45 WPM में 18 मार्क्स मिलेगा। 46 से 50 WPM में 21 मार्क्स मिलेगा और साथियों 50 WPM में 25 मार्क्स मिलेगा, यानी 25 नंबर आप लोगों को मिलेगा। साथियों यदि आपका स्पीड 50 WPM से ऊपर है यानी 50 वर्ड पर मिनट से ऊपर है तो आप बहुत ही अच्छा मार्क्स ला पाएंगे, यानी टोटल 25 में से 25 मार्क्स उठा पाएंगे। साथियों अभी आप लोग प्रैक्टिस शुरू किए हैं कि नहीं नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और नेक्स्ट देखते हैं यदि हिंदी में आप देंगे तो कैसे आपको मिलेगा। साथियों यदि 25 WPM से नीचे कर देंगे तो आप लोग डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे और यदि 25 WPM से ऊपर करेंगे तो आपको 10 नंबर दिया जाएगा। 26 से 30 WPM करेंगे तो 12 नंबर आपको मिलेगा। 31 से 35 WPM करेंगे तो 15 नंबर आपको मिलेगा। 36 से 40 WPM करेंगे तो 18 नंबर मिलेगा। 41 से 45 WPM करेंगे तो 21 नंबर मिलेगा। 45 WPM कर देंगे तो 45 WPM करेंगे तो 25 नंबर मिलेगा, या उससे ऊपर करेंगे तो आपको 25 टोटल नंबर मिलेगा। तो साथियों आपका स्पीड कितना आता है नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इधर देख लेते हैं इसमें क्या क्या और बताया गया है। प्रोसीड फॉर एवोल्यूशंस ऑफ इंग्लिश एंड हिंदी टाइपिंग स्पीड। तो इसमें साथियों ड्यूरेशंस 10 मिनट आपको मिलेगा और इसमें कुछ रूल बताया गया है कि इस प्रकार आपका एक वर्ड माना जाएगा। टोटल स्ट्रोक्स अपॉन 5 बराबर 1 वर्ड्स होगा और टोटल वर्ड्स अपॉन टाइम ऑफ टेस्ट टेंटेटिव स्पीड आपकी मानी जाएगी। और साथियों 1 वर्ड फॉर ईच मिस्टेक, यानी एक मिस्टेक पर मतलब आपका जो कि कटेगा क्या क्या मिस्टेक होगा उसमें यह भी देख लीजिए। ओमिशन, सब्स्टिट्यूशंस, एडिशंस ऑफ पंक्चुएशन मार्क्स,
यानी पंक्चुएशन मार्क्स आप नहीं लगाएंगे, रॉन्ग टाइपिंग ऑफ लेटर, लेटर को गलत लिखेंगे, कैपिटल लेटर लिख देंगे, स्मॉल लेटर रहेगा तो, और इंस्टेंट्स ऑफ स्मॉल लेटर्स यदि लिख देंगे, यदि कैपिटल लेटर रहेगा तो स्मॉल लेटर यदि आप लिख देंगे, वाइस वर्सा, गैप इन ए वर्ड, वर्ड के बीच यदि आप गैप गलत लगाएंगे तब पर भी आपका गलत हो जाएगा। साथियों, मोर गैप बिटवीन टू वर्ड्स, यानी अधिक, यदि दो वर्ड्स के बीच अधिक गैप लगा देंगे तब पर भी आपका जो कि इसमें मिस्टेक हो जाएगी, गलती माना जाएगा। और नॉट मेकिंग पैराग्राफ, यदि आप पैराग्राफ नहीं बनाएंगे, जैसे एक पैरा के बाद दूसरा पैरा यदि लिखना है तो पैरा उसमें नहीं देंगे, डायरेक्ट लिखते चले जाएंगे तो आपका भी एक वर्ड गलत मान लिया जाएगा। साथियों, कुछ एग्जाम्पल भी नीचे इस प्रकार दिया गया है तो आप लोग देख सकते हैं। साथियों, वीडियो आपको कैसा लगा नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यह बहुत ही बड़ी इंफॉर्मेशन आप सभी को बता दिया हमने कि किस प्रकार आप लोगों को टाइपिंग में नंबर मिलेगा। तो साथियों, आपको काम करना है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है दोस्तों के साथ, ताकि सभी दोस्तों को यह पता चल सके और अभी से वो अभी इस प्रकार अपना टाइपिंग स्टार्ट कर दें यदि अच्छा मार्क्स पाना है। साथियों, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर। थैंक यू सो मच। थैंक यू।